Hello everyone, to myself Saveri, and today I have a very special guest among us, Miss Vandana, who has scored 98.52 percentile in the recent UGC NET exam and cracked this exam with flying colors. So congratulations Vandana and welcome. Thank you ma'am. So Vandana, my first question to you would be, what are your qualification before qualifying this exam? What are the courses that you pursued before this exam? Ma'am, I'm a qualified chartered accountant and I completed my chartered accountancy in 2018 and completed my master's in 2020 itself. Oh. And after the CA examination, I was very sure that I have to study further. And mm-hmm. for that, I just want to choose something that I can continue with my CA profession. That's why I started preparing for UGC NET. So when did you start with your preparation? Ma'am, I started the preparation in 2020 itself because I completed master's in 2020. And after March, I started my preparations. Okay, that is really nice. And this was your first attempt and you cracked this exam in just one go. Really nice. Yes, ma'am. So this brings me to my next question. What are the books that you referred? What are the study material that you referred to? Because this was your first attempt and you cracked with such high percentile in just one go. Ma'am, for paper one, I referred KVS Madan, and for paper two, I specially referred ICI study material plus Truman. And for some conceptual clarity, I referred to Anuj Jindal's video that are specially for UGC NET by Shubham sir, and that five question series, I had completed that all series by Shubham sir. That is really nice that you covered all these videos. And I must say, Shubham sir ko bahut acha lagta hai ki jab unke students unke hisaab se follow karte hain. Yes, ma'am, actually that helped me a lot. Really nice. So that brings me to my next question, because you were also doing your masters and you were taking this exam simultaneously. So what was your strategy and what routine did you follow? Because there are so many students out there who usually ask, ma'am, kitne ghante hum study karein with our masters ki hum ek exam ko crack kar lenge. Ma'am, actually I didn't follow that strategy कि मेरे जिसमें hours fix हो कि मुझे 12 घंटे या 16 घंटे की study करनी है. I just follow it accordingly the syllabus and the pattern. Just like पहले मैंने paper one का preparation start किया, जिसमें भी just 20 questions हमारे पास ऐसे आते हैं exam में that are related to DI and QRE. And that's the portion जिसमें हम full marks score कर सकते हैं. So सबसे पहले मेरी strategy थी उसको अच्छा करने की, कि मैं उसको एक बार completely prepare कर लूँ और उसके and simultaneously I was also studying paper two. It was not like कि मैं सिर्फ वही पढ़ रही हूँ या फिर दूसरी चीजें, क्योंकि जब हम paper one में QRE की preparation कर रहे होते हैं तो हम easily किसी भी theory subject को साथ में prepare कर सकते हैं. So, and after that, in paper one, मैंने specially teaching aptitude पे ज़्यादा focus किया, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा general questions रहते हैं. तो अगर वहाँ पे हम एक overview भी है, तो हम easily answers कर सकते हैं. And then communication part and research जो commerce में similar है paper two में भी. और candidate का जो smart work होता है, वो आपने बिल्कुल शो किया कि स्ट्रैटेजी आपने वो फॉलो करी कि कहाँ से मेरा टाइम बच सकता है, ना कि मैं ज्यादा टाइम पढ़ूं बट क्वालिटी वर्क करूं हमेशा. यस मैम, एग्जैक्टली. वेरी नाइस. सो आपने सिलेबस के साथ तैयारी करी, सो दैट वाज अ ग्रेट पॉइंट कि सिलेबस को देख के तैयारी करना इज वेरी इंपॉर्टेंट. यस मैम, जरूरी नहीं है कि हम 12 घंटे में ही अच्छे से प्रिपेयर करें, या हो सकता है अगर हम सिलेबस के अकॉर्डिंग जा रहे हो तो मे बी हम उसे 6 घंटे में भी कंप्लीट कर सकते हैं. रियली नाइस. तो ऐसा डेडिकेशन भी चाहिए, ऐसा विल पावर भी चाहिए, बिकॉज यू आर टेकिंग योर मास्टर्स एग्जाम ड्यूरिंग द टाइम यू आर टेकिंग द यूजीसी नेट एग्जाम. तो this brings me to my next question, ki what are the difficulties that you faced during this preparation and how did you overcome it? Because COVID ka pandemic chal raha tha, so we were in a state of lockdown and so much was going around. So aapne kaise cope up kiya?
मैम, जस्ट ड्यू टू कोविड जो पहले डिफिकल्टी थी, जो सारे ही स्टूडेंट्स के माइंड में थी, वो एग्जाम को ही लेके थी कि एग्जाम्स होने वाला है या नहीं, और इफ होगा तो कब कंडक्ट कराने वाले हैं. सो एवरीवन वाज लाइक कि अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है तो हमें अभी से स्टार्ट कर देना चाहिए प्रिपेयर करना, या फिर गैप लेना चाहिए, बिकॉज एवरीवन वाज लाइक कि अभी सिचुएशंस नॉर्मल नहीं है तो शायद अभी एग्जाम देना नहीं पॉसिबल हो पाए. और मेंटली भी हम थोड़ा सा प्रिपेयर नहीं थे, सबको डर था कि हमें ऐसे में शायद एग्जाम देने नहीं जाना चाहिए. एंड और सेकेंडली, मेरे मास्टर्स की भी डेट्स अगेन पोस्टपोन हो रही थी तो मुझे उसके लिए भी कोई श्योरिटी नहीं थी. एंड आई वाज लाइक कि कुछ ऐसा नहीं हो कि मेरे दोनों डेट्स सेम डेट पे आ जाए और मुझे किसी एक को चूज करना पड़े. बट अगेन आई डिसाइडेड कि दिस इज द बेस्ट टाइम जो मैं यूज कर सकती हूँ इस एग्जाम के लिए, तो मुझे इसे नहीं वेस्ट करने देना चाहिए. सो आई स्टार्टेड माई प्रिपरेशन. आई स्टार्टेड इट अराउंड जुलाई, जब मैंने प्रॉपर एक स्ट्रेटेजी के साथ मतलब पूरा प्रिपरेशन स्टार्ट करी. एंड मुझे इतना कोई खास डिफिकल्टी नहीं फेस करनी पड़ी क्योंकि मेरी प्लानिंग के अकॉर्डिंग सब इजी था, और अगर हम एक रूटीन फॉलो करते हैं तो इतना डिफिकल्ट नहीं रहता है फिर. दैट इज ग्रेट एंड आई विल कॉन्ग्रेचुलेट यू वंस अगेन कि आपने इतनी डिफिकल्टीज के बाद भी ये एग्जाम क्रैक करा और आप डेडिकेशन के साथ गए पूरा. तो आपने, क्योंकि मॉक टेस्ट की बात करी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन वुड बी कि आपने मॉक टेस्ट के लिए क्या स्ट्रैटेजी फॉलो करी और आपने कितने पास्ट ईयर्स दिए, क्योंकि ये क्वेश्चन भी बड़ा दिमाग में रहता है स्टूडेंट्स के कि कितने साल के पास्ट ईयर्स लगा के जाए मैम, कितना मॉक टेस्ट करके जाए. मैम, बिफोर अटेम्प्टिंग द फुल मॉक टेस्ट मैंने इंडिविजुअल मॉक टेस्ट दिए चैप्टर वाइज, जिससे मैं एक एक पर्टिकुलर टॉपिक और एक एक पर्टिकुलर चैप्टर को एनालाइज कर पाऊँ कि कहाँ पे मेरी स्ट्रेंथ है और कहाँ पे मेरी वीकनेस है. बिकॉज फुल मॉक टेस्ट देने से डायरेक्टली अगर हम फुल मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे तो हमें टाइम मैनेज करने में भी प्रॉब्लम आएगी, प्लस जो एग्जैक्ट हमारे वीक एरियाज हैं वो हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे. सो फर्स्ट आई अटेम्प्टेड द इंडिविजुअल मॉक टेस्ट, और उसके बाद मैंने एक फाइनल मॉक टेस्ट अटेम्प्ट किया. और आफ्टर दैट आई हैड अराउंड 5 to 6 मॉक टेस्ट जो मैंने अटेम्प्ट किए, एंड आई थिंक दैट्स इनफ. क्योंकि उससे ज्यादा अगर आप अटेम्प्ट करेंगे तो वो अच्छा ही है, बट 5 to 6 आर ऑल्सो इनफ. ऑल्सो इनफ. सो एक जो मॉक टेस्ट का काम जो होता है कि आपको अपनी स्ट्रेंथ बताए, आपकी वीकनेसेस बताए, आपने पूरा उस पर कॉन्सेंट्रेट किया. यस मैम, हम एक बार एनालाइज कर पाए कि हमें टाइम कितना लग रहा है, क्योंकि मेन एग्जाम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम टाइम मैनेज करने में ही आती है. बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऐसा होता है कि अराउंड 10 to 15 क्वेश्चंस उनके जस्ट बिकॉज ऑफ लैक ऑफ टाइम, या वो टाइम नहीं मैनेज कर पाते उसकी वजह से रह जाते हैं. तो दैट्स अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग कि हम एटलीस्ट ऐसा नहीं हो कि अटेम्प्ट ही हम पूरे नहीं कर पा रहे हो. दैट्स अ ग्रेट एडवाइस. नॉट मेनी पीपल नो अबाउट दिस कि मॉक टेस्ट कैसे देने चाहिए और क्या स्ट्रेटेजी आपने फॉलो करी. सो वी हैव डिस्कस अबाउट दिस एग्जाम अलॉट. लेट्स डिस्कस अबाउट यू नाउ कि आपके फ्यूचर प्लान्स क्या है आफ्टर क्रैकिंग दिस एग्जाम. वेदर यू वॉन्ट टू गो फॉर अ PhD और टीचिंग लाइन, वट इज योर प्रेफरेंस? मैम, एज आई एम इन टू प्रैक्टिस, सो आई थिंक एक रेगुलर PhD मेरे लिए पॉसिबल नहीं होगा. एंड मेरा खुद का पर्सनल इंटरेस्ट भी टीचिंग की तरफ ज़्यादा है, सो आई वुड रेफर टीचिंग इंस्टीड ऑफ बीइंग गोइंग फॉर PhD. दैट इज रियली नाइस दैट यू आर गोइंग अहेड विद अ प्लान. टीचिंग में आप जाएंगे तो योर कॉन्सेप्ट्स आर सो क्लियर, आई एम श्योर दैट यू वुड बी अ ग्रेट टीचर एंड ऑल द वेरी बेस्ट. हाँ, थैंक यू मैम. So this brings me to my last question, that what is that one advice that you want to give to our students to crack this exam? मैम, सबसे इम्पॉर्टेंट एडवाइस यही है कि बिफोर स्टार्टिंग योर प्रिपरेशन हमें ये अच्छे से पता होना चाहिए कि हमारा सिलेबस क्या है, क्या हमारा पैटर्न रहता है एग्जाम का. सेकंडली, हमारे पास कंटेंट प्रॉपर होना चाहिए, बिकॉज बहुत बार ऐसा होता है कि हम टाइम भी और अपने एफर्ट्स भी पूरे लगा देते हैं, बट जस्ट बिकॉज ऑफ लैक ऑफ प्रॉपर कंटेंट एंड प्रॉपर गाइडेंस हम मिस कर देते हैं. सो हमारे पास एक प्रॉपर कंटेंट और हमारा सिलेबस जो है वो हमारे पास कंप्लीट होना चाहिए. अगर हम उसी में मिस कर देंगे तो इट वुड नॉट बी पॉसिबल फॉर अस कि हम एग्जाम क्रैक कर सकें. सेकेंडली, जो हम यूट्यूब पे फ्री मटीरियल की वजह से या उसके लिए हम जो वीडियोज़
एक या दो वीडियोस देख के जो टाइम वेस्ट करते हैं, आई थिंक उससे बेटर है कि हम एक प्रॉपर किसी एक मेंटर से स्टिक रहें जो हमें प्रॉपर गाइडेंस दे सके, बिकॉज अल्टीमेटली टाइम सबसे इम्पोर्टेंट है किसी भी एग्जाम के लिए, एग्जाम देते टाइम भी और उसके लिए प्रिपेयर करते टाइम भी. राइट. सो दैट इज अ ग्रेट एडवाइस टू ऑल आर स्टूडेंट. थैंक यू वन्ना, थैंक यू फॉर टेकिंग टाइम फ्रॉम योर बिजी शेड्यूल एंड फॉर टेकिंग दिस इंटरव्यू. थैंक यू सो मच मैम. थैंक थैंक यू एंड हैव अ वेरी नाइस डे. यू मैम. यू टू.